वह भीड़ कभी यीशु से मिलने के लिए, यीशु को देखने के लिए हजारों मीलों की दूरियों को पैदल ही चल कर आते थे। 2-2, 3-3 दिनों रहकर, पहाड़ पर्वत नदी नालाओं को पार कर, भूखे प्यासे रहकर यीशु को देखने के लिए आते थे। उसकी वाणी को सुनने के लिए, उसको छूने के लिए और उसके चमत्कारों को देखने के लिए आते थे। वह भीड़ कभी यीशु की महिमा गाते, कभी यीशु की होशाना करते, कभी यीशु को अपना राजा मानते और कभी यीशु को अपना भगवान और यीशु की जय जयकार करते। और आज वही भीड़ यीशु को नहीं पहचानते हैं और ज़ोर ज़ोर से नारा लगाकर कहते हैं, इन्हें क्रूस कर दो, इन्हें क्रूस पर लटका दो। दोस्तों, वही भीड़ जो कभी यीशु की जय जयकार करते थे, उसी भीड़ ने ही यीशु को क्रूस पर लटका दिया और उसे बेमौत मौत दिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग अपने आप को चेक कीजिए और परखिए कि आप कौन सा भीड़ में खड़े हैं। इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए और यदि आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मैं यीशु से प्रार्थना करूंगा कि आप लोग हमेशा खुश रहिए।